captures yoga as well as the movement of the camera, the video camera. It is being run, as already announced by ICCR and Ministry of Ayush. We have put it in three categories. In fact, it is 3 into 2, male and female separate, so total of 6 categories. Youth, as is internationally done, below 18 years, one category of youth, then above 18 years, adults, and yoga professionals. Of course, the judges, the jury will be eminent yoga personalities. They will keep the various aspects of the performer in view when they assess the video. Next one. The prices, which, I mean, of course, they do provide motivation to many people. Within the country, we have one set of prizes for the top entries in the 6 categories. First position is rupees 1 lakh, followed by 50,000 and 25,000. Globally, outside India, the Indian missions in the respective countries will be giving away the prizes. At a global level, the prices have been decided, the cash prizes. Of course, it will be accompanied by a trophy as well as certificate. The first position globally, it will carry. Globally means India plus all the countries. So all the countries including India. First position, the price will be $2,500. Second position, $1,500. And third position, $1,000. We'll go to the next. So, like the question which we have been hearing from people and we have been answering is that how can we participate? So, the ministry's social media handles are the prime platform for participation. As of now, we have opened up Facebook, Instagram, and Twitter, and YouTube will be opened up shortly. We have simplified it. Anyone who is on social media can just walk into the contest. When you post it, you have to tag the Ministry of Ayush if you are posting in your own Facebook handle or Twitter handle. First, tag the Ministry of Ayush account, then use 2 hashtags. One is the name of the competition followed by country name. For example, My Life, My Yoga, name of competition, followed by country name, India. That is the first hashtag. Hashtag My Life, My Yoga. Russia, My Life, My Yoga, Sri Lanka, any country name. Second hashtag will define the category. It will be male youth, female yoga professional, male adult, female adult, like that. So with this, when I explain, it may sound a little complicated, but it's very simple. One tagging of the Ministry of Ayush, followed by 2 hashtags, and your entry is in. It is a 3-minute, can we go to the next? The other point is that we are also, as we know, MyGov platform is very popular with 1 crore plus users. So that is the second avenue for participation. MyGov has registered users who can just, you know, put in an entry into the competition the way they do for any competition on MyGov platform. So these are the 2 channels of entries we have. Next one. Before I come to the short video, once we make the... Okay, we can go ahead with the video, please. Welcome to the video blogging contest, My Life, My Yoga, an initiative by Ministry of Ayush and Indian Council for Cultural Relations. Let's look at how to apply for this contest. All you have to do is shoot a 3-minute video on the theme My Life, My Yoga and upload this 3-minute video on your Instagram, Facebook or Twitter. Make sure the video is public. Don't forget to tag the official handles of Ministry of Ayush when you upload the video. Do remember to like or follow the pages. Here are some mandatory guidelines to keep in mind while uploading your video. Your video application to the contest needs to carry 2 hashtags. One, hashtag My Life, My Yoga, followed by the country name. 2, gender category specific hashtag. Since the contest has 3 categories for uploading the video, youth, adult, and yoga professionals,
For each of the category, you will have to add a hashtag specifying your gender. For example, a 19-year-old girl participating in the contest will add hashtag female adult along with hashtag my life my yoga India and upload her yoga video on Facebook, Instagram or Twitter. So let's get ready to stretch our limits and participate in My Life My Yoga video blogging contest today. Finally, we hope that this contest will bring in an element of positivity into our lives in this these difficult times. And I request all my brothers and sisters from the media to give as much coverage and encourage as many people as possible to participate in this. Thank you. I request now President ICCR, Dr. Vinay Sahasrabuddhe, to address the press conference. Thank you. Our Secretary, Ministry of Ayush, Vaidya Rajesh Kotecha, our Director General of ICCR, Sri Dinesh Patnaik, other senior officials of the Ayush Ministry and journalist friends. As we are all aware, for the last 5 years, Ayush Ministry, under the leadership of Ayush Ministry, the Government of India has been trying to establish International Yoga Day, and those efforts have been received very well practically in all parts of the globe. And ICCR has been a small partner into that. Basically, wherever we are working through our centers and our yoga teachers, which we have appointed at various places, we are trying to participate in this and also generate greater participation of the people. And as it happens, International Yoga Day is being observed mainly through, for example, demonstration and collective gatherings, performing yoga, yogasans and things like that. And this routine way of observing Yoga Day is certainly not possible in the present circumstances where we cannot come together observing all the social distance and other protocols. Therefore, it was decided, it was thought that some innovative way will have to be perhaps thought of. And accordingly, this idea was mooted, and happily, Ayush Ministry also found it very relevant. The Prime Minister himself has also endorsed it. So what are the objectives behind, if I may come to them? Basically, this kind of a video blog contest will provide some kind of a hard evidencing of those yoga practitioners, because who are going to participate? Those who are actually doing some yogasanas every day or whatever their schedule. मतलब ऐसा नहीं है कि कोई दूसरा योग कर रहा है और मैं उसका वीडियो डाल के और अपनी बात को कह रहा हूँ, ये इसमें अपेक्षित नहीं है. मैं जो भी योगासन कर रहा हूँ, 1.5 मिनट का, उसका एक डेमोन्स्ट्रेशन मैं अपने स्मार्टफोन के या अन्य किसी उपकरण के माध्यम से उसको चित्रित करूँ, और बचे हुए 1.5 मिनट में मैं ये बताऊँ कि इसका मेरे स्वास्थ्य पर और मेरे जीवन पर क्या परिणाम हुआ है. तो ये जब सामने आता है और विश्व समुदाय के सामने आता है, तो नेचुरली योग के बारे में और अधिक लंबा लेक्चर देने की आवश्यकता नहीं रहती, क्योंकि योग के परिणामों की एक एविडेंसिंग आपके सम्मुख आ जाती है और वो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर में आ जाती है. कोई दूसरा बता रहा है कि इसका ये लाभ हुआ, दैट इज ऑफ कोर्स नॉट एक्सपेक्टेड इन दिस काइंड ऑफ अ कॉन्टेस्ट. एंड देयरफॉर दिस विल प्रोवाइड अस ए ह्यूज अमाउंट ऑफ टेस्टिमोनियल्स विच आर गोइंग टू हेल्प अस इन spreading the word about yoga and its overall benefits, not just health-wise, but towards your approach to human life as well in that sense. It will also, in a way, bring to the fore the multiple facets of yoga. Yoga is, as I said, not just physical activity, but it has everything to do with your psychological health, emotional health, and things like that. And therefore, all these features, people will naturally be free to share their experiences and the benefits that they have found, that the value that it has added to their life. तो उस दृष्टि से उसके विभिन्न पहलू भी सामने आएंगे. तीसरी बात है कि जब हम
डेमोन्स्ट्रेशंस करते हैं, बड़े बड़े भी करते हैं, बावजूद इसके हर कोई व्यक्ति उसमें सहभागी नहीं हो सकता। सरकारें आयोजित करती है, यूनाइटेड नेशंस के प्रांगण में भी योगासन होते हैं, योग डे के बारे में जो कि हमने स्थापित किया है, मगर उसमें 200 लोग 400 लोग आ सकते हैं, हर कोई तो नहीं आ सकता। दिस काइंड ऑफ ए कॉन्टेस्ट मेक्स इट प्रैक्टिकली फैसिलिटेटिंग एवरी अदर इंडिविजुअल टू join in the celebration or of the observance of yoga day. ये इसकी खूबी है कि हर कोई अपने घर बैठे भी विश्व का ये जो एक आंदोलन बनता दिखाई दे रहा है उसमें सहभागी हो सकता है. So the participative character of this particular activity I think needs to be taken into account. और अंतिम बात यह है कि कुल मिलाकर ये सारा जब पता नहीं हजारों वीडियोस हमारे पास आएंगे और हर देश से जब आएगा तो वो अपनी अपनी भाषा में भी कह सकता है. रशियन कोई है तो वो रशियन में भी कहेगा, जो उसमें से नंबर 1, 2, 3 रशिया के अंदर आएंगे उसको अंग्रेजीकरण करते हुए भारत में भेजा जाएगा और फिर भारत में हम पूरे विश्व समुदाय से आए हुए जो वीडियो एंट्रीज है उनको तरीके से उसका आकलन बनाएंगे, मूल्यांकन करेंगे एंड देन वी विल डिसाइड व्हाट आर द विच आर द रैंक होल्डर्स. तो उसके माध्यम से विश्व समुदाय में योग के प्रति जो एक अंडरस्टैंडिंग बढ़ना जरूरी है, विच इज द ऑब्जेक्टिव बिहाइंड, तो वो बढ़ने के लिए मैं मानता हूं कि ये बहुत कारगर प्रयास होगा. और कोरोना के चुनौती का सामना करते हुए मैं मानता हूं कि एक बहुत सार्थक प्रयास इस माध्यम से हो पाएगा. आयुष मंत्रालय इसमें हम सबका नेतृत्व कर रहा है, जो भी उनको सहयोग चाहिए या जो भी ICCR के अपने 37 केंद्र है विश्व भर में उनके माध्यम से और लगभग 100 से अधिक योग टीचर्स अपॉइंट किए गए हैं अन्य अन्य स्थानों पर, तो उनका भी स्वाभाविक रूप में इसमें सहभाग रहेगा. हम चाहेंगे कि मीडिया के बंधु भी इसको अच्छे तरीके से प्रचारित करने में हमारा सहयोग करें ताकि हर कोने कोने तक ये जानकारी पहुँचे और जो भी चाहता है कि इसमें सहभागी हो अपना एक छोटा सा 3 मिनट का वीडियो जिसमें पहले वो कुछ योगासन बताए अपने द्वारा किए गए और बचे हुए 1.5 मिनट में उसके क्या लाभ हो रहे हैं हेल्थ वाइज एंड अदरवाइज उसके बारे में हमें अपने अनुभवों को शेयर करें. थैंक यू वेरी मच. सेक्रेटरी आयुष वैद्य राजेश कोटेचा जी. धन्यवाद आदरणीय डॉक्टर सहस्त्रबुद्धे जी, द चेयरमैन ICCR, डीजी ICCR, हमारे जॉइंट सेक्रेटरी श्री रंजीत कुमार, डीजी PIB एंड ऑल फ्रेंड्स. माय लाइफ माय योगा के लिए विस्तृत चर्चा हुई, पहले प्रेजेंटेशन हुआ, बाद में श्री डॉक्टर सहस्त्रबुद्धे जी ने इसको विस्तार से बताया कि क्या इसमें हेतु है. इंटरनेशनल डे ऑफ योग के लिए इसके सिवाय भी मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने बहुत सारे प्लान किए हैं. लुकिंग एट दिस पेंडेमिक, पहले से ही योग प्राणायाम को अपने जो इम्यूनिटी प्रमोटर गाइडलाइंस है उसमें आयुष मंत्रालय ने इसको अच्छे से प्रचारित किया है और उसको लाखों लोगों ने उसको अपनी ओर से इसको पालन किया है और उसको इम्प्लीमेंट किया है. एक आयुष संजीवनी ऐप के माध्यम से हम इसका एक इम्पैक्ट असेसमेंट स्टडी भी कर रहे हैं, तो मैं आपके माध्यम से ये भी जानकारी देना चाहता हूँ कि आयुष संजीवनी ऐप जो है, जो इसके इम्पैक्ट को योग प्राणायाम आयुष के इंटरवेंशन कोविड के लिए जो प्रिवेंशन के लिए प्रोफाइलिक्सिस के लिए हमने जो जारी किए थे जिसको हेल्थ स्वास्थ्य मंत्रालय के से लेकर के माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी इसको 3 बार उल्लेख किया कि इसको पालन करना चाहिए, तो हम लगभग 50 लाख लोगों पर ये स्टडी कर रहे हैं. और आयुष संजीवनी ऐप जो iOS पर भी उपलब्ध है और एंड्रॉयड पर भी उपलब्ध है, अभी तक मेरी जानकारी में 2 लाख से ज़्यादा उसके डाउनलोड भी हुए हैं और हमारा टारगेट 50 लाख तक का है. इंटरनेशनल डे ऑफ योगा के संदर्भ में इन एडिशन टू माई लाइफ माई योग हम एक 10 जून को एक कट एंड रेजर इवेंट कर रहे हैं और ये हम इट विल बी टेलीविजन इवेंट और उसमें जैसे आप जानते हैं कि हर प्रतिवर्ष हम एक योग महोत्सव करते हैं कट एंड रेजर के रूप में, तो इस बार पेंडेमिक के कारण योग महोत्सव नहीं करके हम इसको एक डिजिटल इवेंट के रूप में करना चाहते हैं. वो 10 जून को होगी और ये कंटेनरेजर के कार्यक्रम भी हम पूरा बताएंगे. इट विल बी स्ट्रीम लाइव ऑन आवर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स एंड वन ऑफ द चैनल ऑफ द दूरदर्शन.
एक दूसरा विशेष कार्यक्रम हम लोगों ने प्लान किया है जो अभी परसों से कल से शुरू हो जाएगा, वो भी उसमें भी दूरदर्शन की सहभागिता से हम कर रहे हैं। उसके लिए दूरदर्शन का हम धन्यवाद भी करना चाहते हैं कि सभी योग गुरु जो है, योग प्रशिक्षक है, जो विख्यात योग गुरु है, उनके डिस्कोर्सिस, उनके अलग अलग विषयों पर योग के बारे में व्याख्यान प्रतिदिन शाम को 7:30 से 7:50 तक, उसको अगले कल से आज से ही ये प्रसारित होना शुरू हो जाएगा और ये चलता रहेगा 20 जून तक। तो आज जैसे हम 5 जून को हम शुरू करेंगे तो 16 दिन तक लगातार प्रतिदिन एक कोई न कोई एक योग गुरु, जो श्रेष्ठ योग गुरु अपने देश में है, उनके माध्यम से एक कोई न कोई एक विषय पर उनका व्याख्यान अपने दूरदर्शन के चैनल पर उसको हम प्रसारित करेंगे। एक जैसे हम जानते हैं कि विशेष कार्यक्रम फिजिकल बड़ा कार्यक्रम नहीं करेंगे इस बार, लेकिन प्रत्येक लोग अपने घर में रह करके योग करें, उसके लिए हम सभी योग स्कूल, योग के जो गुरुज हैं या प्रशिक्षक हैं, उनको हम रोप इन कर रहे हैं, उनके साथ बात कर रहे हैं। और हमने क्या तय किया, उसका हम डिज़ाइन ऐसे किया है कि जो भी इसको अपने घर में योग उस दिन 21 जून के दिन में उसको करेंगे और उसके लिए जो मोटिवेट करेंगे ऐसे योग प्रशिक्षक को, सबको हमारे जो योगा सर्टिफिकेशन बोर्ड है, योग सर्टिफिकेशन बोर्ड की तरफ से एक प्रशस्ति पत्र भी देंगे हम। उस प्रशस्ति पत्र के सिवाय जो भी योग प्रशिक्षक है या योग स्कूल है या इंस्टीट्यूशन है, वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रसारित करेंगे उनको हम प्लेटिनम, गोल्ड या सिल्वर ऐसे सर्टिफिकेशन भी देंगे। एक प्रकार से ये मोटिवेशन है। सब लोग खूब काम करते हैं, लेकिन काम के साथ ऐसा थोड़ा सा कुछ एप्रिसिएशन भी हो तो वो उस काम को अच्छा भी दिखता है। एक चीज़ जो रणजीत जी ने प्रेजेंटेशन में बताई उसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ विद द परमिशन ऑफ द चेयर डॉक्टर विनय जी सहस्त्रबुद्धे जी, कि ये वीडियो माय लाइफ माय योगा में वीडियो जो भी अपलोड करेंगे उसमें प्राइजेस है, प्राइजेस के सिवाय लेकिन जो भी अपलोड करेंगे एक एप्रिसिएशन सर्टिफिकेट हम जरूर देंगे। जो विदेशों में से पेंट्रीज होगी उनका सर्टिफिकेशन होगा, वो ज्वाइंट सर्टिफिकेट होगा ICCR एंड आयुष की तरफ से, एक एप्रिसिएशन सर्टिफिकेट को हम डिजिटली भेजेंगे। और जो अपने भारतवर्ष में जो पार्टिसिपेट करेंगे उनको मिनिस्ट्री ऑफ आयुष की तरफ से हम एक सर्टिफिकेशन, एप्रिसिएशन सर्टिफिकेशन जरूर देंगे। और हम जानते हैं कि प्रतिवर्ष हम कॉमन योग प्रोटोकॉल की बड़ी 20-21 दिन की, एक महीने की ट्रेनिंग करते हैं। इस वर्ष ये ट्रेनिंग संभव नहीं हुई, लेकिन हम डिजिटल प्लेटफॉर्म से इसको हम लगातार कर रहे हैं। हमारा जो मोरारजी देसाई नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ योग है, उन्होंने 2 महीने पहले से इसकी तैयारी शुरू करी और उनके आपको जानकारी देख करके मुझे अच्छा लग रहा है कि सुबह 6:30 बजे से लेकर के शाम को 8 बजे तक उनकी लगातार कक्षाएं चल रही है और ये ऑनलाइन योग प्रशिक्षण उनकी तरफ से लगातार चल रहे हैं। हजारों लोग उसको पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं। दो चीज़ें मुख्य रूप से जो बताना चाहूँगा, कोलेबोरेशन हम भारत सरकार के सभी मंत्रालय, सभी राज्य सरकारों के साथ, सभी बहुत सारे NGOs के साथ हम करते रहे हैं, इस वर्ष भी कर रहे हैं। लेकिन दो मुख्य चीज़ जो हम बताना चाहते हैं वो ये है कि कॉमन सर्विस सेंटर, ऐसे 50,000 कॉमन सर्विस सेंटर्स के माध्यम से हम IDY सेलिब्रेशन करेंगे। एक प्रति सर्विस सेंटर में हम चाहते हैं कि वो वहाँ कम से कम 25 से लेकर के 50 लोगों को सेंसिटाइज करें, आयुष संजीवनी ऐप के बारे में बताएं और उनको सेंसिटाइज करें। ऐसे ही भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के 40,000 हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर ऑपरेशनलाइज हो गए हैं। वहाँ सब जगह एक योग प्रशिक्षक है, वो उनके हेल्थ मिनिस्ट्री के साथ मिलकर के भी हम ये 40,000 जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हैं, सब सेंटर लेवल पर है, PSC के लेवल पर है, उनके द्वारा भी हम ये अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने के लिए उनके माध्यम से भी पूरे जनता को हम प्रशिक्षित भी कर रहे हैं और सेंसिटाइज भी कर रहे हैं। जो मुख्य इवेंट है उसके बारे में हम योजना बना रहे हैं। जैसे हमने बताया कि ये डिजिटल होगी, लेकिन उसका स्वरूप कैसे होगा वो हम फाइनलाइज कर रहे हैं। इट विल बी वेरी बिग इवेंट बट डिजिटल होगा। ये कुल मिलाकर के इस वर्ष का जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है, जैसा कि माननीय डॉक्टर सहस्त्रबुद्धे जी ने बताया, माई लाइफ माई योगा जो हेतु है, इट इज ऑल्सो यू नो ए काइंड ऑफ अटेंशन दैट वी विल जनरेट लॉट ऑफ यू नो काइंड ऑफ वर्चुअल एविडेंस ऑफ इम्पैक्ट ऑफ योग इन पीपल्स लाइव्स। लोग इसको वीडियो अपलोड करेंगे, उसमें रियल लाइफ स्टोरी हम लोगों को जानने को मिलेगी। इट इज़ ए काइंड ऑफ ए डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इम्पैक्ट ऑफ 5 years ऑफ IDY सेलिब्रेशंस। तो ये 6th वर्ष है, तो 6th वर्ष में हम इसको एक इम्पैक्ट असेसमेंट भी इस माध्यम से करेंगे। मुझे लगता है कि
बहुत बड़े स्तर पर जो ये सब इवेंट हो रहे उसके उसमें मीडिया की तरफ से इसका ठीक प्रकार से प्रचार प्रसार हो, तो अधिक से अधिक लोग उसको पार्टिसिपेट करेंगे। खूब खूब धन्यवाद। धन्यवाद डीजी आईसीसीआर पटनायक साहब। आप थैंक यू वेरी मच। प्रेसिडेंट आईसीसीआर हैज ऑलरेडी सेड व्हाट इज वी आर गोइंग टू प्लानिंग फॉर डूइंग फॉर आईडीवाई एंड लाइक सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ आयुष हैज टोल्ड यू एज द प्लान दैट वी हैव फॉर सेलिब्रेशन ऑफ आईडीवाई। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग हियर इज दैट आवर मिशंस अब्रॉड मोर देन 150 ऑफ देम have been celebrating this very strongly for the last 5 years. And today it has become June 21st, an internationally accepted day where everybody waits forward for celebrating IDY. In fact, the number of queries we have got from across the world that in this time of COVID, what is India planning to do? We've got from yoga academies, missions, yoga institutes, yoga clinics, yoga practitioners from all over the world. This is what is India planning to do for this in a time of COVID-19. And so this is one of the ideas that President ICCR had, Secretary Ayush had, of doing differently in this year. One of the few things, of course, we have to do, like we are doing for everything else now, is go online. This is not a time to do mass gatherings. There are many capitals in the world where we will not be able to gather together to celebrate this in a major way. So we will be going online. Our missions have already started the work on doing that. Mission, along with Ministry of Ayush and ICCR, has planned out a detailed program of things in different countries. We will not only have this video blogging contest, which is setting the pace for the celebrations of June 21st, but also different contests like photography contest, because people will take photographs in their own house and send it, poster contests, essay contests, so different ways of actually propagating and seeing what it is being done. So this is something which we'll be doing in a big way. The other thing that is there is, what do we do, like President ICCR said, with the results of this contest? The things that was, one is evidencing. The other is, we are planning to make a film or something to document whatever is happening so that people can actually learn about the effects of yoga, of what it helps. There are universities also where tests are being done on how yoga helps in different ways. There's a university in UK where we are doing, in Germany, in other places. And they're also planning to participate in this in a way into bringing out a movie which tells you what the effect of yoga overall in the international sphere has been. How yoga having gone out has affected people. It's not that yoga was discovered 5 years ago, but people started doing it in earnest. And when you do it at home and you have this video blogging contest telling you exactly what the results are, we'll be able to put it in a format in which people will know how it has affected them personally. Overall, we know, but personal testimonials will give effect to the fact that yoga has had a major relation. So these are the things we are planning out. On the online platform, we are waiting to see what we will do, because today there are online platforms where we can get millions of people to do it at the same time from their own homes. We will start it so that we can do it at the same time across the world. If you are doing it in India, 9 to 10, every part of the world from 9 to 10 of their own time, we will be doing this 1 hour of yoga protocol and yoga system. So this is what the plans are. I don't have anything much to add. Thank you very much, sir. Thank you. Media se kuch sawal ho to Sola. Mera sawal ye hai ki har saal gramin astar tak yog divas manaya jata tha, log sadkon pe, field mein, har jagah manate the. Is bar kya swaroop hoga, kis tarah se log manayenge, kyunki social distancing ka bhi palan karna hai corona ko dhyan mein rakhte hue. इस बार जैसे मैंने बताया कि फिजिकल ऐसे कार्यक्रम नहीं करने वाले हैं, जो गैदरिंग के कार्यक्रम नहीं होंगे, उसकी जगह पर हम डिजिटल माध्यम से लोगों को अपने घर में एक ही समय पर योग का, कॉमन योग प्रोटोकॉल का कार्यक्रम करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं और उसके लिए प्रशिक्षित भी कर रहे हैं। चौदह नंबर सर, मेरा सवाल यह है कि जैसा कि हम लोगों ने विश्व स्तर पर इस योग को फैलाया और बड़े धूमधाम से मनाया इस वर्ष से पहले, क्या यूएन जैसी संस्था में किस तरीके की तैयारी है इस साल, और क्या चर्चा हुई है यूएन और भारत की? और दोबारा अगर आप समझा पाएं कि वो प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन किस बेस पे होगा, कैसे होगा, उसको थोड़ा सा डिटेल्स में बता दें। Um,
जितना मुझे आपका जो क्वेश्चन समझ में आया ये है कि सेलिब्रेशंस अगर हो रहे हैं कि नहीं. सो अभी जो सिचुएशन अभी जो हमारे कंट्री में और सारे दुनिया में है वो देखे ये डिसीजन लिया है कि इस साल का ऑब्जर्वेशन सेलिब्रेटरी नहीं होगा. फोकस इज ऑन हेल्थ, हेल्थ बोथ फिजिकल एंड इमोशनल. तो उसके लिए टीम जो हमने चूज़ किया है आफ्टर अ लॉट ऑफ कंसल्टेशन दैट इज़ योगा एट होम, योगा विथ फैमिली एंड यूजिंग वेरियस चैनल्स. यही थीम हम सारे कंट्री में प्रमोट कर रहे हैं एंड वी हैव मैनेज टू रीच आउट टू अ लॉट ऑफ पीपल. हम ये जो एफर्ट है इसमें हमारे साथ हमारे स्टेक होल्डर्स हैं लाइक योगा इंस्टीट्यूशंस, योगा यूनिवर्सिटीज, स्टेट गवर्नमेंट्स. Prizes are going to be distributed. I mean, okay. What are the categories, if I understand correctly? Yeah, yeah. And about UN related question, our DG would be explaining. Yes, yeah, I'm sorry. No problem. So, prizes ka teen categories hain. One is domestic, India mein. So, that I had just announced probably before you came. One is India, second is all the other countries, and third is global level. In India, in all these categories, the contestants will be grouped into youth below 18 years, adults above 18 years, and third category, professionals. In each of these categories, there will be separate for male and separate for female. So there are six categories, and in each category, first prize will be 1 lakh rupees, and second will be 50,000, third 25,000. This is the Indian, this one. Globally, first prize will be $2,500, second prize $1,500, and third is $1,000. Thank you. Just wanted to tell you, with the UN, we are as usual going to celebrate it in the manner we have done it in the past, except that instead of having public gatherings, we will be doing online. The online platform is being worked out with Ministry of Ayush here, but our missions are also working out the online platform as to how we will do it. And for regarding the prizes, in each of the missions, they will be giving prizes for the in-country participations. And that will be also done online, because I don't think so at this time we'll be able to go offline and actually meet people and do things. But in some places where the local government allows us to do yoga outdoors or in a place where people can gather while maintaining physical distancing, there are many yoga institutes and yoga aficionados in those countries who want to do it in public spaces, in open areas, where they can maintain physical distancing while doing yoga. So if they are willing to get the permission of the local government, we will have no problem in allowing them to do so. So the celebrations will all be done in the manner it is, but the celebrations will focus, like Joint Secretary said, on the emotional wellness and health of people. That during the time of COVID, how does yoga help you to address all the issues? And one of the few things in yoga is the pranayam, the breathing practices. So many of our missions are telling people how breathing practices and pranayam and yoga practices actually help you to keep your system strong, make your immunity stronger, and helps you combat COVID. So these are the themes we'll be looking at during this period. I'll take one online question from Sandeep Swarnakar of Bartaman newspaper. He wants to know, is there any report or research that yoga can prevent COVID-19? And if yes, any asana which one can speak about? Actually, to claim that yoga prevents COVID is premature. So we cannot claim that. But there are multi-centered studies going on effect of yoga exercise, yogic kriya and pranayam on COVID patients. So it is premature to claim anything, but studies are going on. मेरा बस एक सवाल है कि जैसे पिछली बार इवेंट्स होते थे, प्रधानमंत्री कई शहरों में, अलग अलग शहरों में जाते थे, बड़े इवेंट्स होते थे, इस बार नहीं होगा तो कैसे होगा, कहाँ जाएंगे प्रधानमंत्री? और आप लोगों के लिए कोई अलग इसके लिए किया है, क्योंकि 10 तारीख को आप करेंगे, उसके आगे क्या करेंगे वो आपने नहीं बताया. जैसा कि जॉइंट सेक्रेटरी ने बताया, मैं इसको और एक्सप्लेन करता हूँ कि किसी प्रकार का फिजिकल कार्यक्रम नहीं होगा. माननीय प्रधानमंत्री जी किसी कार्यक्रम में जाएंगे ऐसा अभी तक तय नहीं है. पहले तय हुआ था कि लेह में जाएंगे, उसके बाद कोविड की क्राइसिस आई, तो अभी लेह में जाएंगे कि नहीं जाएंगे ये तय नहीं है. लेकिन
पब्लिक कार्यक्रम नहीं होगा। माई फैमिली माई योग माई फैमिली हैशटैग को हम प्रपोज कर रहे हैं, उसको प्रोपोगेट कर रहे हैं। लोग घर में रह करके एक ही समय पर योग दिन का सेलिब्रेशन करें वाइल डूइंग प्रैक्टिसिंग दिस कॉमन योग प्रोटोकॉल, और उसको वो रिकॉर्ड करें, उसको हैशटैग करके अपलोड करें और हम उसको डॉक्यूमेंट करें। ये हम कर रहे हैं, फिजिकल कार्यक्रम नहीं कर रहे जी। 261 ये शुरुआत 21 जून को होगा और ख़त्म कब तक लोग अपना जो वीडियो अपलोड कर सकेंगे और इसका जो कॉन्टेस्ट के जो रिजल्ट्स हैं वो कब करेंगे आप अनाउंस? 31 तारीख को माननीय प्रधानमंत्री जी ने मन की बात में इसकी घोषणा करी। 1 तारीख से कॉन्टेस्ट शुरू हो गया। अच्छा, 1 तारीख से कॉन्टेस्ट शुरू हो गया और कॉन्टेस्ट इज ओपन टिल 20th of June। 21 जून से पहले वो कॉन्टेस्ट पूरा भी हो जाएगा बिकॉज इट विल बी वेरी क्रिस्प। अभी चल रहा है, कॉन्टेस्ट इज ऑलरेडी ऑन डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स, माई जियो भी प्लेटफॉर्म पर भी अवेलेबल है और सोशल मीडिया के सभी प्लेटफॉर्म पर वन कैन अपलोड देयर वीडियो विथ ए स्पेसिफिक हैशटैग। इट इज ऑलरेडी ऑन। सर दूसरा सवाल ये है कि क्या इसमें रीजनल लैंग्वेज में भी यूज कर सकते हैं, क्या लोग अपना अपलोड कर सकते हैं हिंदी और इंग्लिश के अलावा? यस, इसमें एक मेरे मैंने जो कहा उस पर थोड़ा करेक्शन कर देता हूँ। ये जो 20 जून की नहीं लेकिन 15 जून तक की कॉन्टेस्ट रहेगी। 15 जून के बाद इसको हम ज्यूरीज के द्वारा प्रोसेस करके 21 जून से पहले घोषणा करेंगे कि हु इज द विनर। और आपने जो कहा इसमें लैंग्वेज का कोई बैरियर नहीं है, अपने लोकल लैंग्वेज में भी पीपल कैन अपलोड दोज वीडियोज। इट इज ट्रू फॉर ऑल कंट्रीज, अपने लोकल लैंग्वेज में करेंगे एंड वी विल बी एबल टू मेक इट हैपन कि ज्यूरीज को हम उस तरीके से सेंसिटाइज करेंगे कि इसमें लैंग्वेज का बैरियर ना रहे। आखिरी सवाल, और दूसरे देशों में भी वो अपने अपनी भाषा में कर सकते हैं। एंड वेर एवर देर इज अ विनर, बिकॉज ईच कंट्री विल सेंड विनर्स फ्रॉम देयर ओन कंट्री, वी विल ट्रांसलेट इट इनटू इंग्लिश और हिंदी और वॉट एवर लैंग्वेज इज अंडरस्टैंडेबल बाई एवरीबडी। वन फाइनल क्वेश्चन किसी को और? 50 जी। माई सेल्फ वीरेंद्र सैनी, आई एम फ्रॉम जनभावना। सर मेरा सवाल यह है कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है 3-4 साल से सिर्फ योगा पे ही कंसल्टेंट कर रही है। हमारे जो वेद थे वो संजीवनी बूटी की बात करते थे, आज मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है वो संजीवनी ऐप की बात कर रहा है। क्या कोरोना जैसे बीमारी के लिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष कोई दवाई नहीं बना सकता है या उस पर कोई रिसर्च नहीं हो रहा है? सिर्फ योग पे ही काम हो रहा है और कोई काम नहीं हो रहा है? आपको जानकारी देकर के मुझे अच्छा लग रहा है कि मुझे लग रहा है कि देर इज अ कम्युनिकेशन गैप। आज हम यहाँ योग दिवस की बात करने के लिए उपस्थित, इसलिए मैंने बाकी चीज़ें बताई नहीं, लेकिन आपने चूँकि आपने पूछा अच्छा हुआ तो कि जानकारी हो जाए। हम बहुत बड़े रिसर्च स्टडीज़ कर रहे हैं। माननीय डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी को तीनों के उपक्रम में मल्टी सेंटर ट्रायल शुरू करवाए देश भर में। ऐसे 4 औषधि पर ट्रायल शुरू हो गए, 4 औषधि पर। इसमें एक विशेष है अश्वगंधा का हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन के साथ कंपेरेटिव स्टडी, वो भी शुरू हो गया प्रोफाइलेक्सिस पर। और एक हम 60 सेंटर्स पर हम लोग प्रोफाइलेक्सिस स्टडीज कर रहे हैं। इसको कहते हैं ओपन लेबल ऑब्जर्वेशनल स्टडीज। तो आयुष की सभी औषधि है, आयुर्वेद की है, यूनानी की है, सिद्धा की है, होम्योपैथी की है। ऐसी औषधियों पर 60 जगह पर कम से कम 3.5 लाख लोगों पर प्रोफाइलेक्सिस का स्टडी चल रहा है, ऑलरेडी चल रहा है। और एक ही आयुष संजीवनी है इम्पैक्ट असेसमेंट स्टडी है, जो आपने बताया कि आप संजीवनी बूटी खोजने के बदले संजीवनी एप्लीकेशन पर आ गए, लेकिन ये डिजिटल इंडिया का एक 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 हिस्सा है कि हमने आयुष संजीवनी ऐप का नाम दिया है। एक्चुअली वो ऐप है और उसके माध्यम से हम एक्चुअली इम्पैक्ट असेसमेंट स्टडी कर रहे हैं कि देश भर में लोगों ने आयुष इंटरवेंशन को लार्ज स्केल पर लिया। इम्यूनिटी प्रमोशन के सिवाय बहुत सारी लोगों ने आयुष के चिकित्सकों के सहायता से बहुत सारे इंटरवेंशन